नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल RS बाइक टेक्निकल। दोस्तों, आप जो इंजन देख रहे हैं ये यामा RX 135 है। ये RX 100 नहीं है, RX 135 है। और इसके इंजन में बहुत ही ज़्यादा साउंड आ रहा था। इंजन की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। क्रैंक की आवाज़ आ रही थी, पिस्टन की आवाज़ आ रही थी। इसके पेट्रोल में जो ऑयल डलता है उसकी मात्रा बहुत ज़्यादा कम थी, जिसकी वजह से इसकी क्रैंक के बेरिंग ख़राब हो गए, सूख गए और क्रैंक इसकी खड़क गई है और पिस्टन भी इसका सीज हो गया था। इसकी किक भी बार बार फ्री जा रही थी। किक रैचेट भी इसका ख़राब हो चुका है। बाइक में बिल्कुल भी पिकअप नहीं था। जिनकी बाइक है वो बोल रहे थे भाई बाइक 40-50 से ऊपर जा ही नहीं रही है, बिल्कुल भी पिकअप नहीं है। तो इसके इंजन की आवाज़ सुनी तो इंजन की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। तो अब इसका इंजन हम करेंगे सही। इसमें क्रैंक की असेंबली डलवाएंगे, कनेक्टिंग रोड नहीं डलवाएंगे और पिस्टन बोर कराएंगे। इसका पिस्टन वैसे 100 नंबर है। इसके ब्लॉक में हम स्लीव लगवाएंगे और पिस्टन इसमें 0 नंबर का आएगा, स्टैंडर्ड साइज का। और इसमें क्लच असेंबली नहीं डालेंगे कि क्रैचड नया डालेंगे। उसके बाद जितने भी इसमें बैरिंग है वो सभी बैरिंग नए डालेंगे। उसके बाद इंजन की आवाज़, इंजन का साउंड बेहतर हो जाएगा और पिकअप ज़बरदस्त हो जाएगा। तो दोस्तों, जल्दी से इसके हम दोनों चैम्बरों को खोल लेते हैं, क्रैंक को निकाल लेते हैं बाहर। उसके बाद लेके चलेंगे खरादी के पास। तो इसकी जो अगली वीडियो है बहुत ही जल्द मैं आपके सामने लेके आऊँगा। इसका अगला पार्ट बनाऊँगा जिसमें इस बाइक को मैं कंप्लीट करूँगा, स्टार्ट करूँगा और इसका साउंड भी मैं आपको सुनाऊँगा और इसका पिकअप भी अच्छे से चेक करेंगे। तो ये सभी काम होने के बाद बाइक में बहुत ही ज़बरदस्त साउंड होने वाला है और इसका पिकअप भी ज़बरदस्त हो जाएगा। तो अब इसका चैम्बर हम खोल देते हैं और क्रैंक को निकाल लेते हैं बाहर। तो आप देख सकते हैं इसके दोनों चैम्बर खुल चुके हैं और इसकी क्रैंक को हम बाहर निकालेंगे। फिर क्रैंक को लेके चलेंगे खरादी के पास। तो देख सकते हैं आप, इसकी क्रैंक आ चुकी है बाहर और इस क्रैंक में हम असेंबली लगवाएंगे और पिस्टन नया डालेंगे। और आप देख सकते हैं जो इसका गियर बॉक्स है इसमें कोई काम नहीं है, गियर बॉक्स इसका बिल्कुल ओके है। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसी जानकारी हमारे माध्यम से चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं ऐसी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए लगातार लाता रहूँगा। दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। बाइक से जुड़ी कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो दोस्तों, मिलेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट में जब बाइक कंप्लीट हो जाएगी और बाइक को चला के देखेंगे, बाइक को अच्छे से स्टार्ट करके देखेंगे, आपको इसका साउंड सुनाऊंगा। तो दोस्तों, करते हैं यहीं पे वीडियो को एंड। मिलेंगे आपसे इसके नेक्स्ट पार्ट में। दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।